नैनों में बीते हुए सारे वो लम्हे। जब कोई आया था नजर बिछाया था दिल में समाया था, कैसे मैं बताऊं तुम्हें कैसा उसे पाया था। प्यार से चेहरे पे बिखरी जो जुल्फे तो ऐसा लगता था जैसे कोहरे के पीछे एक ओस में धुला हुआ फूल खिलाए। जैसे बादल में एक चांद छुपाए और झांक रहा है, जैसे रात के पर्दे में एक सवेरा है। रोशन रोशन आँखों